इन पक्षियों की आवाज़ सुनकर लोगों की पैंट गीली हो जाती है। नंबर 3, पीहा बर्ड। इसकी आवाज़ को स्लो मोशन पर सुनने पर ऐसा लगेगा जैसे एम्बुलेंस या पुलिस की गाड़ी की आवाज़ हो। नंबर 2, कैसोबेरी। अगर आपने अकेले में इसकी आवाज़ सुन ली तो आपकी पैंट गीली हो सकती है। नंबर 1, लून। अगर आपको रात में ऐसी आवाज़ सुनाई दे तो डरना मत, क्योंकि ये आवाज़ किसी भूत की नहीं बल्कि लून की है।